her eyes, she still manages to say, "Now I am fine." Today is highly overwhelming day for me as to have a site where there are all women sitting on the dais. Anchor too is a girl. This is what woman empowerment means. We girls are increasing our reach in every dimension of this modern world. The theme of 2022 IWD is breaking the biasness. Imagine a gender equal world, a world free of bias, stereotypes and discrimination, a world that diverse, equitable and inclusive, a world where difference is valued and celebrated. Together we can forge women's equality, collectively we can all, hashtag breaking the bias. It's our holy tradition to worship our goddess Saraswati before any important event. So let's dedicate a prayer to Ma Saraswati. I request to all the dignitaries present on stage to offer garland to Ma Saraswati and lighting the lamp. And I would like to invite my friend Rishika Shoksi to dedicate a prayer to Ma Saraswati. सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धि भवतु मे सदा या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता नमस्तस्ये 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 नमो नमः हेलो अरे ताली तो बजाओ भाई ऐसा मैंने सुना है कि हम जितना सम्मान देते हैं उतना ही सम्मान हमें वापस मिलता है तो मैं आप सबसे अनुरोध करूंगी कि तालियां बजाकर एक बार सम्मान दे लीजिए हेलो सभी स्टूडेंट्स से अनुरोध है कि वो एनएसएस क्लैप करें थैंक यू Now I would like to request Rahman sir to offer flower to Preeti Singh ma'am. Now I would like to request Sohail sir to offer flower to Sunita Asati ma'am. एक एक गर्ल्स आ जाइए वहां से
जो लोग सपत्नीक आए हैं वो अपनी पत्नियों का खुद ही स्वागत करेंगे, ठीक है? बाकी के लिए अल्टरनेटिव व्यवस्था करी जा सकती है। कुछ का स्वागत तो उनके पत्नियों से करवाया जा रहा चाहिए। बुलाओ भाई मिर्जा सर को, बुलाओ मिर्जा सर, नातिन को दे दो, दादाजी को। Now we would like to request Mirza sir to offer flowers to Dr. Irfan Khan ma'am. आप लोग रुकना निकल सो, चित्री सर आ जाइए, आप लाइन में लग जाइए। Now we'd like to request Naveen Gangadi sir to offer flower to Jyoti Sharma ma'am. सुनो बेटा, पहले जिनको बोला मिर्जा सर को बुला, अब चित्रे सर को बुला। Now we would like to call चित्रे सर to offer flower to Mrs. प्रीति चित्रे ma'am. अरे सर, सर Now I would like to call Gaurav Jain sir to offer flower to Deepti Sharma. अरे सर ये क्लिक करो लो सिस्टम। गालियों में दम नहीं है आपकी। Now we'd like to call Neeraj Trivedi sir to offer flower to Mrs. Reena Trivedi ma'am. अरे इधर सर, अरे इधर सर, अरे लाइक टू कॉल मिलन सर टू ऑफर फ्लावर मिस्टर सरोज कॉलम मैम। हेलो अरे Now I would like to call Chetan Sarathe sir to offer flower to Ms. Purma Sarathe ma'am. जोरदार तालियां सराठे जी, बहुत सर। एक मिनट एक मिनट सर, Now I would like to call Naveen Gangadi sir to offer flower to Ms. Jyoti Sharma ma'am. Now I would like to call Firoz sir to offer flower to Ms. Vini Jain ma'am. Now I would like to call Anil sir to offer flower to Ms. Sati ma'am. अरे बोलो ना कितना। Now I would like to call JNSC students to offer flowers to respected teachers. आ जाओ एक एक करके, है ना? उधर से दो विनी मैम है, पूर्णिमा मैम है, आशा ठाकुर मैम, चलो। एक मिनट एक मिनट। बैठो बैठो बैठो।
ना नाम उनका जिससे भी गुरु का सम्मान करते हैं और भी आ जाओ बच्ची आप लोग भी कर आ जाओ आ जाओ ज्योति मैम का कर दो दोबारा हो गया बैठ जाओ अरे मैम कैसी बात करूँ नहीं की और कुछ कुछ Feminism isn't about making women stronger. Women are already strong. It's about changing the way the world perceives that strength. Now, I would like to invite Dr. Asati ma'am to address us. Now, I would like to invite Vikram sir to address us. Now I would like to call Sitre sir for addressing us. यहाँ तक आप कैसे पहुँचे उसका सफर कैसे थे उसका 2 मिनट ही बोलना है। हेलो, सबसे पहले सभी कॉलेज की डॉक्टर सुनील आसाटी मैडम हम आदरणीय रहमान सर सब जितने वरिष्ठ गण सब है सब मेरे दिल से जुड़ो है सब और सबका बहुत सम्मान करता हूँ और सब मुझे बहुत प्यार देते पूरे कॉलेज में। मैं अनिल गोयल हूँ और सब मुझे जानते और महिला दिवस की शुभकामनाएं डियर आसाटी मैडम सब महिलाएं सब मेरी बहनें हैं और सब बहुत अच्छे मेरे सब अच्छे रहते हैं बहुत महिला दिवस की शुभकामनाएं बस यही बोलना चाहता हूँ। कॉलेज कैंपस में जो साफ सफाई रहती है उन्हीं की बदौलत है जोरदार तालियां अनिल गोयल ठेकेदार ला कॉलेज का सबको आने हेलो सर सब प्रथम माँ वागेश्वरी के चरणों में नमन करता हूँ। आवाज़ नहीं बैठ जाओ आप लोग सब जाके बैठ जाओ वहाँ बैठो जाके। सम्माननीय शासकीय नवीन विधि महाविद्यालय इंदौर के इस ज्ञानपीठ के अध्यक्ष आदरणीय प्राचार्य महोदय सम्माननीय मंच पर उपस्थित मातृशक्ति आपके चरणों में मैं नमन करता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि आज का ये जो दिवस है ये एक प्रतीकात्मक महिला दिवस ना बनकर ये एक ऐसा महिला दिवस बने जो आने वाली पीढ़ियों के लिए एक आदर्श स्थापित करे। क्योंकि हम प्रदेश के एजुकेशन हब इंदौर शहर में हैं जो कि शिक्षित है आबाद है लेकिन जरूरत है हम उन महिलाओं को तैयार करें जो आज भी आदिवासी अंचलों में भारतीय संविधान निर्णित सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक न्याय की लड़ाई लड़ रही जिन्हें आज भी ये नहीं पता कि महिला दिवस क्या होता है महिलाओं के अधिकार क्या होते हैं। तो हम सभी शिक्षक हैं और जो महिला शिक्षक हैं उम्मीद है कि आप सभी अपनी क्लासेस में जो स्टूडेंट्स गर्ल्स स्टूडेंट होते हैं उनको एज अ सोशल वर्कर कि वो उन महिलाओं को आगे लाएं और जिस तरह से इंदौर की महिलाओं ने पूरे विश्व में अपना परचम फहराया है भारतीय महिलाओं ने अपना परचम फहराया है वैसे मध्य प्रदेश जो कि एक आदिवासी बहुल राज्य है मध्य प्रदेश की महिलाएं भी पूरे देश को गौरवान्वित करें और आज बड़ा ही खुशी का अवसर है कि देश की मध्य प्रदेश के एक A+ विश्वविद्यालय देवेल्या विश्वविद्यालय की कुलपति भी महिला हैं और हमारे बीच आज जो मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित हैं प्रीति सिंह मैडम से लेकर विश्वविद्यालय के तमाम विभागों में आज महिलाओं का बोलबाला है। ये सब संभव हो पाया है
क्योंकि हमने वसुदेव कुटुंबकम की संस्कृति को आत्मसात किया। हम सभी भारतीय संविधान का सम्मान करते हुए आप सभी मातृशक्ति के चरणों में नमन करते हैं और आपका स्वागत करते हैं, वंदन करते हैं, अभिनंदन करते हैं। और अंत में सिर्फ दो लाइन कहना चाहूँगा, क्योंकि मैंने शुरू में ही कहा है कि ये प्रतीकात्मक ना रहे, ये एक जागरूक महिला दिवस के रूप में बने। और ऐसा कहा गया है कि जाग उठो युग का यही आह्वान है, जाग उठो युग का यही आह्वान है, जो समय के साथ जागे वही इंसान है। आशिया कोई जला दे और हम सोते रहें, क्या मनुष्यता की यही पहचान है, क्या मनुष्यता की यही पहचान है। तो आज यह दिवस महिला जागरण के लिए हो, और शासकीय नवीन विधिन महाविद्यालय की ओर से, आदरणीय प्राचार्य की ओर से, हम सभी आपका इस परिवार की ओर से हार्दिक स्वागत करते हैं, वंदन करते हैं, अभिनंदन करते हैं। जय। Now I would like to request Mirza sir for addressing us. सर आज कॉलेज के बारे में नहीं बोल रहा, स्टूडेंट्स के बारे में नहीं बोल रहा है, बस इतनी बात। सम्मान्य मंच पर आसित प्रीति मैम और मेरी बहन असाटी मैम और दूसरी जो बहनें हैं और मेरी धर्मपत्नी, क्या होता कॉलेज से जब भी कोई टूट जाता था ना, तो ये साथ में गई है करीब 3 बार, एक बार भोपाल, दूसरी बार का दिल्ली वगैरह ना, और हिमाचल। तो कॉलेज के कई बच्चे जो सीनियर बच्चे ना, वो पहचानते हैं इसको। और बात करें कि जीवन में कितनी सार्थकता होती है, तो हम सब ये बोलते हैं कि जो माँ होती है, जो जन्म देती है, जो सृजन करती है, उसका महत्व बेटे के लिए बहुत ज़्यादा होता है, उसका प्रेम बहुत ज़्यादा होता है, वो भी प्रेम देती है और बेटा भी प्रेम देता है, उसकी तुलना किसी और चीज़ से नहीं की जा सकती। लेकिन हम पहली पाठशाला जब माँ को बोलते हैं, तो वो हमको बहुत कुछ ऐसी चीज़ें सिखाती है जिससे हम किस तरह से बड़े होना है, हमारे संस्कार किस तरह से हम में आए हैं, वो सब चीज़ें माँ के लिए, मतलब अगर कुछ भी कहना तो ये अतिशयोक्ति हो जाएगी कि किस तरह से वो हमारा लालन पालन पोषण करती है। फिर लाइफ में जो पत्नी का महत्व है, क्योंकि अभी असाटी में बोल रहे थे कि आज स्टूडेंट के बारे में नहीं बोलना है, किसी और के बारे में नहीं बोलना है, पत्नी के बारे में बोलना है। तो जैसे हिंदू मैथोलॉजी में इसको अर्धांगनी बोलती है कि आधा अंग है। तो सच बात है कि जब निकाह होता है ना, जब शादी होती है, तो व्यक्ति पूर्ण होता है। उससे पहले क्या होता है, बहुत सारी चीजें सामाजिक तौर तरीके उसको इतने नहीं पता होते, लेकिन जब शादी होती है ना, तो बहुत सारी चीजें उसको पता चलती है। अर्धांगनी अगर बोला जाए तो कुछ भी अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि आपके लाइफ का एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट जब शादी होती है ना, तब ऐसा बोला जाता है कि 3 वक्त ऐसे होते हैं जब इंसान किसी का चेहरा देखना चाहता है, जब वो पैदा होता है, जब वो मरता है, और तीसरा वो जब उसकी शादी होती है। सब देखना चाहते हैं कि दूल्हा कौन है या दुल्हन कौन है। तो लाइफ का इतना इम्पोर्टेंट एक पल होता है, जब पैदा होता है तब उसको नहीं पता कि वो कैसा है क्या है, कुछ भी उसको पता नहीं चलता, जब मरता है तब भी उसको नहीं पता चलता, लेकिन जब विवाह होता है, शादी होती है, निकाह होता है ना, तब उसको महसूस होता है। और वो जो खुशी होती है, वो जो नूर आता है, वो नूर लाइफ में कभी दूसरी बार नहीं आता है किसी के जीवन में भी। और रही बात, हम प्रेम तो करते हैं, ये बात सच है कि माँ हो, बहन हो, बीवी हो, बेटी हो, सभी को हम प्रेम करते हैं, लेकिन मुझे लगता है प्रेम जितना हम करते हैं उससे ज्यादा उनका सम्मान होना चाहिए, उनको फ्रीडम देनी चाहिए, उनको वो एहसास दिलाना चाहिए कि वो भी बहुत स्पेशल है। जनरली क्या होता है, जब भी एडजस्टमेंट करना होता है तो माँ करती है, बहन करती है, वाइफ करती है या बेटी करती है। हमको ये समझना होगा, खासकर पुरुषों को, कि जब वो माँ हो तो माँ को भी उतना रिस्पेक्ट मिलना चाहिए जितना हम पिता के लिए करते हैं, जितना हम
बेटे के लिए करते हो उतना ही बेटी के लिए होना चाहिए। जितना वो पत्नी अपने पति के लिए सम्मान करती है, उससे प्रेम करती है, उतना ही प्रेम हमको भी करना चाहिए। और लाइफ में अगर देखें ना, तो मैं अपनी पर्सनल लाइफ कहूँ तो कॉलेज में अगर इतना टाइम दे पाता हूँ तो उसकी वजह, बहुत बड़ी वजह मेरी पत्नी है। तो एक बार उसके लिए तालियां। और ये कुछ इतना कम टाइम में अगर बोला जाए तो हो सकता है कि नहीं बोला जा सकता। लाइफ के हर अच्छे बुरे पल में वो मेरे साथ रही, उसने हमेशा जब भी साथ की जरूरत हुई या जब नहीं भी बोला तब भी मेरे साथ रही। तो बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। और इसी तरह से हमेशा हमेशा प्रेम और सम्मान बने रहे। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत। Now I would like to request Chetan Sarathi sir to addressing us. सर्वप्रथम मेरे गुरुजी को प्रणाम, और मेरी पंसाठी दीदी को चरणों से प्रणाम, और जितने मेरे स्टाफ में पहले मैम को प्रणाम, दीदी मैम को प्रणाम, और मेरे स्टाफ में जितनी भी स्टाफ में दीदियां हैं, सभी देवी स्वरूपा हैं मेरे लिए, उन सभी को चरणबद्ध प्रणाम। और पत्नी को छोड़कर ये तो कहा नहीं गया था कि मुझे बोलना है, मगर इतना जरूर सीखा है कि लाइफ में पांच चीज भाग्य से मिलती है, जो ऊपर बाला लिखकर भेजता है। सर्वप्रथम माता पिता, जो हमें भगवान स्वरूप मिलते हैं। सेकंड गुरु, उनका भी जीवन में बहुत बड़ा महत्वपूर्ण योगदान होता है अच्छा इंसान बनाने के लिए। तीसरे में शिक्षा, ये भी भाग्य में लिखी होती है, क्योंकि मैं एक छोटे से गांव से हूँ, खाते गांव से मैं यहाँ चला। मैं थोड़ा सा आज पांच मिनट लूंगा ज्यादा, बहुत स्ट्रगल रहा है लाइफ में, सब आप नहीं जानते होंगे, मगर मैंने 10 साल इंदौर में अगरबत्ती बेची, घर घर जाकर इतना स्ट्रगल किया। साथ में एक दोस्त यदि पत्नी बन जाए तो बहुत बड़ी बात है। मेरी वाइफ ने भी मेरे साथ स्ट्रगल किया, उसने भी बहुत सपोर्ट किया है मुझे। चौथा, पत्नी अगर अच्छी मिल जाए तो फिर स्वर्ग हो गया घर। और पांचवा जो मिलता है वो बच्चे, वो भी अच्छे मिलना चाहिए। ये पांच जो है वो भाग्य में लिखा हुआ होता है। अब बात रही पत्नी की, तो आप सभी जानते हैं, देखो पर्सनल चीजें शेयर करने में कोई बुराई नहीं है। इसी महाविद्यालय से हमारी शिक्षा हम दोनों ने प्राप्त की है। मेरी वाइफ भी बीकॉम एलएलबी है, और मैं एलएलबी LLM और आप सबको शिक्षा दे रहा हूँ यार। पत्नी का योगदान इसलिए अच्छा है कि आज यहाँ आना बड़ा हमारे लिए मुश्किल था, मगर सर ने बोला, मैम ने बोला, आज 7 दिन से मेरी वाइफ के पिताश्री एडमिट है बॉम्बे हॉस्पिटल में, ICU में है, और बहुत अच्छी स्थिति नहीं है उनकी, मगर मैंने बोला कि यार आपको मेरे साथ चलना चाहिए, क्योंकि काफ़ी समय हो गया अपन महाविद्यालय आप नहीं आई, और वो थोड़ा समय लेके निकाल के यहाँ आई है। और रही बात पत्नी की, तो जैसे मिर्जा सर ने जितनी बात कही है बस वही बात मेरे द्वारा भी कही गई है, समझ लो आप, कि जितना हम कॉलेज में समय देते हैं वो हमारी वाइफ, मतलब मेरी वाइफ के कारण ही हम दे पाते, ठीक है।
एक शेर है, वो तो आपने सबने सुना होगा, मैं आज उनको भी बताना चाहता हूँ। एक जान हजार जान, मेरी जान तो तुम हो। एक जान हजार जान, मेरी जान तो तुम हो। दुनिया देखेगी ईद का चांद, मेरी चांद तो तुम हो। Now I would like to call Milind sir for addressing us. हेलो सर्वप्रथम मैं माँ ज्ञान की देवी सरस्वती के चरणों में नमन करता हूँ। आज पर मंच पर उपस्थित सभी नारी शक्ति को नमन करता हूँ, वाइफ को छोड़ के। मैडम को धन्यवाद देना चाहता हूँ, प्रीति मैम को, कि वो इतने इतने व्यस्त समय में से हमारे बीच में उपस्थित हैं। मिलिंद सर आपने थोड़ा थोड़ा सा जो आपने दो शब्द कहे उसमें थोड़ा कि आपने कहा कि वाइफ को मैं क्यों नहीं नमन कर सकता, कि वाइफ को छोड़ के एक्सेप्शन क्यों जा रहा है। आज खाना खा के नहीं आया, पता है दोबारा मिलेगा कि नहीं। असाटे मैम को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि ये जो प्रोग्राम में इंक्लूड नहीं था कि हम लोगों को मौका मिलेगा बोलने के लिए। नारी शक्ति के सामने बोलना तो बड़ा कठिन प्रयास होता है, फिर भी प्रयास कर रहा हूँ। नारी केवल नारी नहीं है, त्याग की मूर्ति है। जितना त्याग आप देखते हैं वो नारी से ज़्यादा कोई कर नहीं सकता। पति के लिए, भाई के लिए, पापा के लिए, बच्चों के लिए, जहां आप त्याग की बात करेंगे वहां नारी का नाम पहले आएगा। और ऐसी त्याग की मूर्ति को हर व्यक्ति पाकर प्रसन्न हो जाता है, उसका जीवन वास्तव में सार्थक हो जाता है। क्योंकि कहते हैं कि एक से भले दो, और ये चीज हमें जब समझ में आती है, जब वास्तव में हम अपने आप को जब अकेला महसूस करते हैं और देखते हैं कि मैं अकेला व्यक्ति क्या कर पाऊंगा, तो सबसे दिमाग में एक ही बात आती है, मेरी वाइफ है ना, मेरी पत्नी है ना। और हम बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां ले लेते हैं, उनका निर्वहन कर लेते हैं। हर समय कोई ना कोई हमारे साथ करता है। जैसे ही बचपन शुरू हुआ माँ हमारे साथ है, जैसे हमारा तरुण अवस्था शुरू हुई हमारी पत्नी हमारे साथ में, जैसे हम बुजुर्ग हुए हमारे बच्चे हमारे साथ में। तो कहीं ना कहीं आप देखते हैं कि महिला हमारे साथ में हमारे जीवन का एक अंग है, और इस अंग को हटा कर देखिए तो आपको अपना जीवन अधूरा लगने लगेगा, आपका शरीर आपको अधूरा लगने लगेगा। कहने के लिए तो बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन नारी शक्ति के बारे में कोई कह नहीं सकता। इसलिए कहा गया है कि जिस घर में नारी की पूजा होती है वो घर स्वर्ग बन जाता है। पूजा का सेंस नहीं है कि अगरबत्ती मोमबत्ती जला के पूजा करना, पूजा का मतलब होता है आप उनको कितना सम्मान दे रहे हैं, आप उनकी कितनी केयर कर रहे हैं, आप उनकी भावनाओं को कितना समझ रहे हैं, ये सभी सम्मान है। और एक पत्नी, एक माँ, एक औरत, एक महिला अपने संबंधियों से बस सम्मान चाहती है, और उसी सम्मान को हम यहाँ आज प्रस्तुत कर रहे हैं। मैं आदरणीय सर का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि ऐसे मौके वाइफ को मिलना बहुत मुश्किल होते हैं। जो सर ने कल इतनी अच्छी थीम रखी कि सभी की पत्नियाँ आएंगी और हम उनका सम्मान करेंगे और हम नीचे बैठेंगे उनको सुनेंगे। थैंक यू सो मच, इतना अच्छा मौका मुझे मिला, आप लोगों ने ध्यान से सुना, धन्यवाद। पत्नी के बारे में मैं कहना चाहूंगा, जब से लाइफ शुरू हुई है, पहले कहते थे शादी का लड्डू खाओ तो भी पछताओ और ना खाओ तो भी पछताओ, लेकिन आज अच्छा लग रहा है कि खा के पछता रहे कोई बात नहीं। धन्यवाद।
Now I would like to request Meeraj Trivedi sir for addressing us. Respected Rahman sir, respected Dr. Asati ma'am, and respected ma'am, I would like to say not more. मैं थोड़ा मैं क्या पहली बार ही कॉलेज के मंच में पहली बार बोल रहा हूँ. वैसे क्लास में तो मैं थोड़ा सा आदत पड़ गई है, पर मंच में मिर्जा सर और मिलिंद सर से ज़्यादा शायद कोई ज़्यादा कोई बोलता नहीं है, तो मैं पहली बार बोल रहा हूँ. पर ऐसा कहा जाता है कि यत्र नारीस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता. जहाँ पे नारी की पूजा होती है वहाँ पे देवताओं का निवास होता है. और नारी के रूप में अभी तक जो हमने देखा है या मैंने देखा है, मेरी माता जी, मेरी बहन और मेरी पत्नी, उन सभी ने मेरा हमेशा साथ दिया है. मेरी माता जी, हमारा एनजीओ है तो माता जी जो है लगभग हमारे यहाँ से 112 लड़कियों की शादी हो चुकी है. श्रद्धानंद बाल आश्रम कोठारी मार्केट पे एनजीओ है. तो मम्मी अभी भी सुबह 5 बजे उठ जाते हैं, और मैंने देखा है कि मेरे साथ में जो पढ़ने वाले बच्चे थे उनको मम्मी 4 बजे उठा देते थे, 4 बजे 5 बजे. तो वो उसमें से एक सब डिविजनल ऑफिसर है, एक जो है प्रोफेसर है रीवा में, प्रताप सिंह आर्य जो है वो रीवा में असिस्टेंट प्रोफेसर है, सब डिविजनल ऑफिसर है जो इंदौर में थे अभी ट्रांसफर हो गए हैं, सोहन गरवाल. तो मेरी मदर को देखा मैंने एज ए वुमेन के रूप में, सिस्टर को देखा, और वाइफ जो है मेरे सामने काफ़ी उन्होंने भी स्ट्रगल मेरे साथ में किया है. वाइफ ने 12th है, BA है, MA सोशोलॉजी, MA साइकोलॉजी, LLB, और अभी उनका अभी भी गुजराती कॉलेज से BEd चल रहा है. तो लगभग उन्होंने डिग्रियां तो काफ़ी ली हैं, पर वो बहुत ही अभी भी मतलब एज ए प्योर वुमेन अपनी भूमिका जो है एज ए मदर के रूप में भूमिका निभाती रही है. एक बार मैं आपको बताना चाहूँगा कि वाइफ का पेपर था और BA का या MA का पेपर था, तो बालक को फीडिंग कराना था और वो मतलब बालक रो रहा था, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं पेपर देने जाऊँ या फिर फीडिंग कराऊँ. तो मैंने बोला कि आप फीडिंग मतलब आप पेपर दे दीजिए, पेपर देने जाइए. तो इस तरह से मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम आती रहती है. मैं अब ज़्यादा नहीं बोल पाऊंगा. हैप्पी वुमेंस डे ऑल, एंड थैंक यू रहमान सर फॉर इनवाइटिंग मी एंड वाइफ. सर और लोग भी जिनकी श्रीमती लोग नहीं आई है वो चाहे तो बोल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, भावनाएं व्यक्त कर सकते हैं. कम से कम इस बार हम भी सुन लेंगे. नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट विपिन सर टू एड्रेस सर. विपिन मिश्रा सर आइए. आदरणीय प्राचार्य और प्रीति और सभी देवियों को मेरा पद पर नमन. जयशंकर प्रसाद जी ने एक अपनी कविता लिखी कामायनी. कामायनी लिखते समय उन्होंने नारी के सम्मान की जब बात आई तो उन्होंने कहा कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास जगत नक पक्तन में पियो फ्रोध सी कहा करो जीवन के सुंदर सुंदर. अगर कभी भी आप पूरे विश्व की बात करें तो पूरे विश्व का विकास अभी तक हो पाएगा जब इस मनुष्य जगत में जो नर और नारी हैं इन दोनों की सहभागिता अपने बराबर पे आएगी. और इसी चीज को अगर हम भारतीय हिंदुइज्म में देखें तो हिंदुइज्म में सबसे बड़ी बात एक कही गई है कि नारी को एक देवी के रूप में हमारे यहाँ हमेशा से पूजन होता आया है. जब जब इस संसार में आप लोग देखेंगे कोई बड़ी आपदा आती थी तो उस आपदा को नारी के रूप में ही चित्रित किया गया है कि किस तरीके से उस समस्या का समाधान किया जाए.
तो ये जो महिला दिवस मनाया जा रहा है साल भर में एक दिन, ये एक प्रकार से मुझे लगता है कि इन लोगों के साथ नाइंसाफी है और इस चीज को हमको हर डे मनाना होगा, तब जाकर के एक फैमिली, एक राष्ट्र मजबूत हो पाएगा। और ये मजबूती आती कहाँ से है, सबसे बड़ी बात ये होती है कि दुनिया में एक आप जब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, वोमेंस की बात करते हैं, तो वोमेंस की सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट क्या थी कि सहभागिता मिले, आत्मनिर्णय में हमको सहभागिता मिले। और उस सहभागिता की लड़ाई इंटरनेशनल लेवल पे भी हुई और जो आज आकर के एक हमारे सामने जो है सारे लोग उपस्थित होते हैं कि हम एक ही मंच पे आकर के जो एक भेदभाव की भावना थी कि एक स्त्री जो है इस काम को नहीं कर सकती है, तो उस भेदभाव को धीरे धीरे समाप्त करते हुए हम आज यहाँ तक पहुँचे हैं। और मेरी ये उम्मीद है कि आने वाले समय में भी हम जो है उतना ही सम्मान दें जिससे राष्ट्र का काफी निर्माण हो सके। उतना शब्द का मतलब ये मत समझिएगा कि सिर्फ एक पॉलिटिक्स के रूप में हम उसे सम्मान दें। कहने का मतलब ये है कि अगर आपको अपना विकास करना है, फैमिली का विकास करना है, तो जब फैमिली एक सुखमय अवस्था में होती है तभी जाकर के एक अध्यापन कार्य भी हम कॉलेज में कर पाएंगे। अगर फैमिली में हम प्रॉब्लम आ गई है या किसी चीज को लेकर के स्त्रियों के साथ प्रॉब्लम आ जाएगी तो वो कॉलेज में हम उतना अच्छा नहीं दे पाएंगे जितना हम सोचते हैं। तो इसीलिए मेरा ये मानना है कि हमको हमेशा उनका सम्मान करना है, उनके आत्मनिर्णय का सम्मान करना है, अपना जो डिसीजन हो उस डिसीजन में उनकी सहभागिता होनी चाहिए। अब जाकर के ये सिर्फ मंचों की बात नहीं है, आप कभी भी फैमिली का कोई भी प्रोग्राम अरेंज कराइए या फैमिली में कोई भी काम काज हो रहा है तो वहां पर उनकी सहभागिता बहुत जरूरी हो जाती है। अगर सहभागिता नहीं रखेंगे तो उनको ऐसा लगेगा कि हमको फैमिली से अलग थलग कर दिया है और ये चीजें जो है एक फैमिली बिखरने की अवस्था में भी आ जाती है। यहीं और इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद और मैं ये चाहूंगा कि इस चीज को हमेशा लोग सार्थक बनाएं। Now I'd like to request Sarfaraz sir for addressing us. सम्मानी मंच, प्राचार्य महोदय, मेरे साथीगण एवं प्यारे बच्चों, कल जैसे सदन का आदेश मिला कि सब सपत्नीक पधारेंगे कल आज महिला दिवस पे, क्योंकि मेरी पत्नी भी महिला एवं बाल विकास में सहायक ग्रेड टीम के पद पर आती हैं और देवास में आज चूंकि मुख्यमंत्री महोदय आ रहे हैं वहाँ भी प्रोग्राम है इसलिए वो आ नहीं पाए, नहीं तो वो भी आते। ये जो हम नारी दिवस महिला अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर जो महिलाओं का सम्मान कर रहे हैं, ये जो भाषण हैं, ये जितनी भी चीजें हैं, अच्छी बातें तो बहुत सारी कही जा चुकी हैं, इन पे अमल बहुत जरूरी है जो प्रत्येक दिवस होना चाहिए। और जैसे अगर बेटी पैदा होती है तो वो एक रहमत होती है और पत्नी होती है, अगर महिला पत्नी है तो वो खजाना है हमारे लिए, परिवार के लिए, और माँ है तो उसके कदमों के नीचे तो पूरा स्वर्ग है। तो इस महिलाओं की जो महत्व है वो तो एक अपरंपार है और इनकी अधिकार और इनकी जो
इनको इनका मान और सम्मान देने की बात है वो दिल और दिल से मन से होना चाहिए। तो मैं भी प्रतिज्ञा करता हूँ आज और मेरे साथियों से भी आशा करता हूँ कि मन से और दिल से अपने घरों में भी और सभी जगह महिलाओं का सम्मान करेंगे। दूसरी बात रही जैसे हमारे विपिन सर ने एक बात पे जोर दिया कि जैसे महिलाओं की समानता सहभागिता, तो सहभागिता ठीक है होना चाहिए, उससे पहले एक चीज आती है सुरक्षा। सुरक्षा महिला का प्रथम अधिकार है। महिला सुरक्षित रहेगी जब ही सहभागिता हो पाएगी। तो प्रथम तो यह है कि उनको सुरक्षा प्रदान करने का दायित्व भी पुरुषों का है। महिलाओं की सुरक्षा प्रदान कर, महिला किसी भी रूप में, महिला कोई भी महिला जो भी महिलाएं हैं उनकी सुरक्षा प्रदान करने का दायित्व भी पुरुषों का है। और जब तक सहभागिता के पहले उनकी सुरक्षा की जानी चाहिए। बहुत सारे नियम बन भी रहे हैं, बाकी उन पर अमल बहुत जरूरी है और जो सहभागिता वो तो होना ही चाहिए। जेंडर इक्वालिटी में आप सब पढ़ते भी हैं तो ये बहुत अच्छी सर की एक सोच और सर का एक बहुत अच्छा प्रयास है कि जिससे हम अपने महिलाओं को यहाँ लाके सबके सामने सम्मान दें, तो ये चीज अच्छी एक पहल है। और मैं इसी आशा के साथ कि हम ये चीजों को अमल में भी लाएंगे। जय हिंद जय भारत। Now I would like to invite Kantesh sir for addressing us. Respected Rehman sir, Sunita Sati ma'am, आप सभी को मंच पे विराजमान सारी महिला शक्ति को पहले तो मैं प्रणाम करता हूँ और सभी को हैप्पी वुमेन्स डे मेरी तरफ से। बात यहाँ पे बहुत सारी हुई, एक चीज मैं उसमें ऐड ऑन करना चाहूंगा कि लॉ के अंदर एज अ लॉ स्टूडेंट जब आप लोग पढ़ रहे हैं, मैंने आज भी अपनी क्लास में बात करी थी, अभी सर ने बात करी जेंडर इक्वालिटी की, तो जेंडर इक्वालिटी की जब भी बात होती है तो हम समझते हैं कि इनको पुरुषों के साथ इक्वल करना है और इनको लाना है कि पुरुष जहां पे हैं वहां पे हमें उनको साथ बैलेंस करना है। मैं एक चीज कहूंगा कि पुरुषों को पुरुषों के साथ बैलेंस नहीं करना है जबकि महिलाएं पहले ही बहुत ऊपर है। ठीक है, जो आपको पैदा करने की शक्ति रखती है, इस विश्व में लाने की शक्ति रखती है, पुरुषों से बहुत ऊपर है। पहली बात तो इक्वालिटी अगर बात करें तो सबसे बड़ी जो एक चीज़ है जिसपे हमको ध्यान देना है सुरक्षा। सिक्योरिटी की बात हम जब करते हैं तो कानून में पढ़ते हैं हम लोग, बहुत सारे कानून हमने बनाए हैं, पॉक्सो एक्ट है, आज ही बात हो रही थी हमारी ट्रैफिकिंग जो आर्टिकल 23 के अंदर है, फोर्स लेबर की बात होती है, इक्वल पे फॉर इक्वल की बात करते हैं, इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क, राइट टू इक्वालिटी की बात करते हैं, इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क, अगर ये बात करें तो क्यों आया, क्यों लाना पड़ रहा है कि एक अगर बच्चे को अगर आप बंधुआ मजदूर बना रहे हैं उसको 10 रुपए दे के काम करा रहे हैं और महिला अगर काम कर रही है तो 50 रुपए दे रहे हैं, पुरुष आ रहा था 100 रुपए दे रहे हैं। ठीक है, इसको भी बैलेंस में लेके आना है। और आगे और मैं कहूँगा, आप सभी को मैं प्रणाम करता हूँ कि हमारी बिसात कुछ नहीं है। अगर यहाँ पे इस चीज की बात होगी महिलाओं ने क्या किया क्या नहीं किया, सावित्री बाई फुले की बात करें तो पहली शिक्षा जो उन्होंने इम्पार्ट करी, एजुकेशन इम्पार्ट करी महिलाओं के लिए, जब वो बच्चों को पढ़ाने जाती थी, पहली बात बताता हूँ आपको एक चीज, जब वो बच्चों को पढ़ाने जाती थी तो वो अपने बैग में एक ड्रेस और लेके जाती थी
क्योंकि यहाँ पे उनको रोक दिया जाता था बच्चों को पढ़ाने के लिए, पत्थर फेंके जाते थे उनपे, उसके बावजूद भी वो क्लास में जाके बच्चों को पढ़ाती थी, अपनी ड्रेस चेंज करती थी। तो यहाँ पे अगर किसी को कुछ सीखना है और महिला दिवस के ऊपर अगर हम थोड़ा सा गौर करना चाहें कि इसमें से हम लर्निंग क्या ले सकते हैं, तो यहाँ बैठे पुरुष जितने हैं, यहाँ बैठे जितने बच्चे हैं, लड़के हैं, उनको मैं बोलना चाहूँगा कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये, आपको सीखना पड़ेगा। ये हर्ष की बात है कि आज हम उनको सम्मान दे रहे हैं, महिलाओं को हर दिन सम्मान का है, हर दिन उन्हें सम्मान देना ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो नहीं हो तो सामाजिक ढांचा जो है चरमरा जाएगा, आप घर से बाहर नहीं निकल पाओगे, आपका घर सुरक्षित नहीं रह पाएगा, और आपके घर को सुचारू रूप से जैसे चलता है आपका घर, वो नहीं चल पाएगा अगर महिला नहीं हो तो। तो ये आपकी जिम्मेदारी, नैतिक जिम्मेदारी पुरुषों की है कि अपने अंदर इस बात को ध्यान करें और इसको ध्यान में लाएं कि रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है महिलाओं का। जो आप रिस्पेक्ट अपनी माँ अपनी बहन का करते हैं घर में, बाहर निकल के अपने साथियों का और समाज में भी महिलाओं का अगर आप रिस्पेक्ट करेंगे, तस्वीर बदल जाएगी दोस्तों। जय हिंद। Now I would like to request Pankaj sir for addressing